सब्सक्राइब करें पाक बाइकर मात मलिक यूट्यूब चैनल को और घंटी को दबाएं ताकि आपको बाइक से रिलेटेड हर किस्म की वीडियोस डेली बेसिस पर मिलती रहें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम आदम मलिक, आप देख रहे हैं पाक बाइकर मात मलिक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और क्या हाल चाल, आप सबके खैरियत से होंगे, आप उम्मीद यही है। और आज की जो नई वीडियो जा रही है होगी रोड प्रेस RP125 के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम इसका शॉर्ट सा रिव्यू करेंगे, साथ में जो है इसका आपको बताऊंगा कि कितनी प्राइस में ये आपको बाइक देखने मिल जाता है और कहाँ से ये आपको अवेलेबल होगा। तो इस सारी वीडियो में आपने शुरू से लेकर एंड तक देखना है और बाकी आप जो है इसकी जो है लुक वाइज चेक कर सकते हैं। बिल्कुल सेम टू सेम CG125 जैसा है, लेकिन प्राइस काफ़ी सी कम प्राइस है, वो आपको एंड पे पता चल जाएगा। तो कुछ वीडियो सिनेमैटिक देखते हैं, 360 के आपको दिखाते हैं, रेड एंड ब्लैक दोनों के दिखाएंगे आपको। और फिर उसके बाद जो है हम इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे, फिर लास्ट पे आपको प्राइस की बात करेंगे। और स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। स्टार्ट करने से पहले गुजारिश ये कि चैनल पर नए हैं, रिकमेंड करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ आपने जो घंटी का निशान होगा उसको लाजिम दबाना है। इस वीडियो को आपने अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करनी है। और चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यह अब आपने ये बताना है कि आपको इन दोनों मॉडल जो रेड एंड ब्लैक आपको दिखाया गया है, इसमें कौन सा कलर ज़्यादा पसंद आए, वो आपने कमेंट्स में बताना है। और अगर वीडियो क्वालिटी की बात कर लीजिए तो वीडियो क्वालिटी लो है, और उसकी वजह ये है कि ये रात को शूट की गई है। और ये वीडियो हमें सुभान अल्लाह कॉर्पोरेशन की तरफ से आई है। अगर आपको चाइना या होंडा के बाइक्स लेने हैं तो आप उनका फेसबुक पेज है, वहाँ पे आप सुभान अल्लाह कॉर्पोरेशन सर्च करेंगे तो आ जाएगा, वहाँ पे आप विज़िट कर सकते हैं। और अब हम रिव्यू की तरफ जाते हैं। और सबसे पहले जो है आपको इसके ग्राफिक्स नज़र आ रहे होंगे। अब अगर ग्राफिक्स की बात कर ली जाए तो ग्राफिक्स इसके आप कह सकते हैं कि ये एक छापा है, कॉपी पेस्ट हुआ है, लेकिन मुझे ये थोड़े से जो है डिफरेंट लग रहे हैं। लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक जो ये सेम आपको 125 2020 मॉडल जो आया है होंडा की जानिब से, तो वही है ग्राफिक्स इसमें यूज़ किए गए हैं। बाकी आपने कमेंट्स में बताना है कि इसके ग्राफिक्स आपको कैसे लगे हैं, चेंज लगे हैं या आपको वही जो मुझे लग रहा है कि छापा है, लेकिन थोड़े से जो डिफरेंट एक चीज़ नज़र आ रही है। मतलब हल्के से आप कह सकते हैं, बिल्कुल एक्यूरेट छापा आप नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये छापा ही मतलब कि और अगर मीटर के ग्राफिक्स की बात कर लीजिए तो मीटर के ग्राफिक्स इन्होंने इंटायरली डिफरेंट किए हैं। मतलब कि एक अलग इन्होंने जो है डिज़ाइन निकाला है और उसमें आपको ऑरेंज कलर का यूज़ जो है देखने को मिल जाता है, जो कि RP मीटर के अंदर भी यूज़ किया गया और स्पीडोमीटर के अंदर भी यूज़ किया गया है। और इसके आपको मीटर के अंदर 3 ऑप्शन देखने में आते हैं, जिनमें से एक है स्पीडोमीटर, RP मीटर और किलोमीटर। इसके अलावा इसमें भी आप किसी किस्म की फ्यूल गेज और गियर इंडिकेटर वगैरह, ट्रिप मीटर वगैरह नहीं देखने को मिलते।
अब आपने ये काम करना है कि कमेंट्स में मुझे ये बताना है कि आपको इसके मीटर ग्राफिक्स ज़्यादा पसंद आए या होंडा 125 के जो ग्राफिक्स हैं वो ज़्यादा पसंद आए। बाकी इन्होंने ग्राफिक्स अपने बनाए तो ये एक अच्छा काम है, मतलब कि उन्होंने अपना एक ग्राफिक्स का डिज़ाइन बनाया है और इस पर काफ़ी पेस्ट नहीं किया। आपने नीचे कमेंट्स में बताना है कि आपको ये वाले ग्राफिक्स जो हैं वो कैसे हैं, लगे हैं, पसंद आए या नहीं पसंद, ये आपने नीचे लास्ट में कमेंट्स में बताना है। तो अब दोस्तों हम स्टार्ट कर लेते हैं इसके फ्रंट टायर से। तो फ्रंट टायर की अगर साइज़ की बात कर लीजिए तो इसमें आपको 2.50 इंटू 17 यानी कि 2.50 का टायर है और साथ में आपको 17 इंचज़ वाले रिम देखने मिलते हैं जिनमें आपको स्पोक्स रिम देखने को मिलते हैं। किसी किस्म के आपको अलाय रिम्स यहाँ पर देखने को नहीं मिलते। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात कर ली तो फ्रंट पर आपको ड्रम ब्रेक का यूज मिलता है। इसमें आपको किसी किस्म की डिस्क ब्रेक या और ब्रेकिंग सिस्टम नहीं दिया। ड्रम ब्रेक का यूज़ आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। साथ ही अगर शार्क्स की बात कर ली तो फ्रंट पर आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क वाले शार्क देखने को मिल जाएंगे। बात कर ली जाए तो इसके ऊपर आपको जो है मोनोग्राम जो है रोड प्रिंस का देखने को मिलता है। साथ ही इसमें मोनोग्राम के ऊपर ही आपको रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाते हैं। उसके ऊपर हम बात कर लीजिए तो हेडलाइट का आपको देखने को मिलता है और हेडलाइट में जो बल्ब यूज़ हुआ है वो हैलोजन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है और आपको इसमें हैलोजन बल्ब देखने को मिल जाता है। अब अगर पार्किंग लाइट की बात करिए तो पार्किंग लाइट का ऑप्शन किसी किस्म का आपको इस बाइक के अंदर नहीं देखने को मिल जाता। पार्किंग लाइट आपको होंडा 125 क्लासिक में भी नहीं देखने मिलता और होंडा 125 सेल्फ एडिशन में जो है उसमें भी आपको नहीं देखने को मिलता। उसका बस आपकी जो पार्किंग का ऑप्शन है सेल्फ वाले में वो ऑन करेंगे तो आपकी सिर्फ बैक लाइट ऑन होगी। आपका फ्रंट पे हेडलाइट पे कोई किसी किस्म का सेल्फ मतलब में ऑप्शन नहीं है। और यहाँ पर मतलब कि इसमें भी वही सेम टू सेम क्लासिक का छापा लगाया गया है। उसके बाद हम इसके इंजन की अगर बात कर लीजिए तो इंजन क्या इसका जो है 125 सीसी पे बिल्ट है और इसकी डिस्प्लेसमेंट की अगर बात कर लीजिए तो 124 क्यूबिक सेंटीमीटर जो है इसकी डिस्प्लेसमेंट है। और कंप्रेशन की बात कर लिए तो 9.0:1 की इसमें आपको कंप्रेशन देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा हम इसके ट्रांसमिशन गियर ट्रांसमिशन की बात कर लीजिए तो इस पर आपको 4 गियर जो है देखने को मिलते हैं। 4 गियर ट्रांसमिशन है और सब के सब जो गियर है वो फ्रंट पर है। फ्रंट शिफ्टिंग के साथ इसमें आपको 4 गियर्स जो है वो देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर बात कर ली जाए इसके सीट की तो सीट भी आपको वही डिज़ाइन जो कि होंडा 125 में देखने मिलता है वही सेम टू सेम होंडा का डिज़ाइन है, मतलब कि उसी डिज़ाइन में बिल्ड किया गया। टोटल बाइक जो है अब सीट के अलावा टोटल बाइक जो है होंडा 125 की देखा देखी में बिल्ड किया गया, मतलब सेम टू सेम बनाया गया क्योंकि उसकी पॉपुलैरिटी काफ़ी ज़्यादा है। इस तरह इनके बीच मतलब कि बनाया गया। और इसका जो है मैं रिव्यू जल्द लाऊंगा होंडा 125 क्यों लेना चाहिए और ये क्यों नहीं लेना चाहिए, या आप कह सकते हैं ये क्यों लेना चाहिए और वो क्यों नहीं लेना चाहिए। तो उसके लिए भी आपने स्टे ट्यून रहना है, वो रिव्यू भी जल्द मेरे चैनल पर पोस्ट होगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बैक टायर की। तो बैक पर आपको जो है 3.0:17 का रिम देखने मिलता है, यानी कि 3.0 इसका जो टायर है और 17 इंचज़ के रिम है। यहाँ पर भी आपको स्पोक्स रिम देखने को मिल जाते हैं, किसी किस्म के आपको अलाय रिम्स देखने को नहीं मिलते। साथ में अगर ब्रेकिंग सिस्टम की बात कर लीजिए तो ब्रेकिंग सिस्टम यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक का यूज़ देखने मिलता है। इसमें पर भी आपको किसी किस्म की डिस्क ब्रेक नहीं देखने मिलती। टोटल बाइक में आपको ड्रम ब्रेक का यूज़ देखने मिलता है। और साथ अगर बात कर लीजिए शार्क्स की तो शार्क आपको वही ब्रेक रियर पर जो शार्क्स मिलते हैं वो हैं आपके स्विंग आर्म वाले शार्क। आपको बैक पर रेयर में या बैक कह सकते हैं या रेयर कह सकते हैं तो आपको स्विंग आर्म देखने मिलते हैं और फ्रंट पर आपको टेलीस्कोपिक फोर्क शार्क देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा बात कर ली जाए इसकी बैक लाइट की तो इसकी बैक लाइट जो है इस पर भी आप देख सकते हैं कि इसमें भी आपको हैलोजन बल्ब का यूज़ देखने मिलता है और सेम टू सेम जो लाइट है वो आपको होंडा 125 वाली देखने को मिल जाती है। इंडिकेटर की बात कर लीजिए तो इंडिकेटर भी आपको वही जो है होंडा 125 वाले फ्लेक्सिबल इंडिकेटर जो है वो देखने को मिल जाते हैं। अब लास्ट में हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में। तो इसकी प्राइस जो है वो 77,000 है और ये मतलब कि आपको शोरूम जिसमें चाइना मॉडल होते हैं मतलब कि वहाँ से आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप लाहौर में रहते हैं तो सुभान अल्लाह कॉर्पोरेशन है, वहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जो है फेसबुक पे आप सर्च करें आपको पता चल जाएगा। उसके बाद अगर डिफरेंस की बात कर लीजिए तो डिफरेंस इनका जो है 58,000 का आ जाता है प्राइस का, मतलब कि 58,000 जो है आप 58,000 जो है वो आपका 125 इससे महंगा है। अगर शेप की बात करें टोटल वही शेप है, किसी किस्म का इसमें डिफरेंस नहीं है। लेकिन अगर आप कहते हैं क्वालिटी लो है, लेकिन क्वालिटी इसकी इतनी भी लो नहीं है कि 58,000 मतलब कि उसकी प्राइस जस्टिफाई नहीं करती। अब आपने नीचे कमेंट्स में बताना है कि क्या मतलब कि अगर शेप ये है
और उसमें क्वालिटी का थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो गया, तो ये जस्टिफाई करते हैं 58,000 के। 58,000 के उन्होंने इसमें क्वालिटी इंक्रीज़ की है। मेरे ख़्याल से वो होंडा जो है अब कंपनी मशहूर हो गई है, जिस वजह से उन अपनी प्राइस अपने मुताबिक बढ़ाते जा रहे हैं और जो है लोग आवाम जो लेती भी जा रही है। इतनी 58,000 काफ़ी महंगे होते हैं, तो इनको भी चाहिए कि क्वालिटी जो है मतलब कि प्राइस को अपनी कम करें। और मतलब कि लाख तक होता तो फिर भी बंदा कहता कि यार इतनी मतलब कि महंगाई नहीं बनाई हुई उन्होंने, तो प्राइस जस्टिफाई करती है। लेकिन अभी जो है मतलब 1,25,000 और 70,000, मतलब 70,000 में आपको 125 देखने को मिल जाता है, और होंडा का अगर लें तो वो 1,25,000 देखने को मिलता है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। अब आपने निजी कमेंट से बताना है कि इनकी प्राइस जस्टिफाई करती है या नहीं करती। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतनी ही। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पर नए हैं रिकमेंड करता हूँ सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटे का निशान है उसको लाजमी दबाना है, और दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। साइनिंग आउट ऑफ हमाद मलिक।